सुनिए सुनिए सुनिए, कृपया जरा ध्यान दीजिए। सन 2011 में तारीख 11 मार्च जापान में एक जबरदस्त भूकंप आया जिसका रिश्टर स्केल था 9.0 और उसके बाद बहुत बड़ी सुनामी भी। ये सब एक जापान के कोस्टल एरिया में सेंडाई के पास हुआ। वहाँ के लोगों को क्या करे कहाँ जाए कुछ समझ में नहीं आया। आप देख सकते हैं कि जबरदस्त भूकंप था जो 9.0 रिश्टर स्केल का, और कितनी बड़ी तबाही वहाँ पे मचा दी। सुनामी का पानी का लेवल बहुत बड़ा गहरा था। अभी तक जापान में इतना बड़ा भूकंप कभी आया ही नहीं था। अभी तक पूरी दुनिया में ये 5 लार्जेस्ट भूकंप में से एक था। करीब 28,000 से ज्यादा लोगों को जान गंवानी पड़ी और कुछ लोग मिसिंग हो गए। जब दो जमीन के प्लेट समंदर के नीचे एक दूसरे से टकराते हैं तब वहां की एनर्जी समंदर के ऊपरी हिस्से तक ट्रांसफर होती है, वो भी बड़ी मात्रा में। समंदर के बीच वाले हिस्से में ये 500 मील के स्पीड से ट्रैवल करती है। ऐसे अनेक इंफॉर्मेशन रिलेटेड वीडियो के लिए हमें सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आशा करते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करेंगे ताकि आपके लिए और ढेर सारी इंफॉर्मेशन ले आए। धन्यवाद। जय हिंद।